हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है हमारे थर्ड डे ऑफ कंप्यूटर क्लासेस में। तीसरे दिन अगर आप जाते हैं तो बेसिकली या सेकेंड डे या थर्ड डे में क्या होता है कि आपको वो कीबोर्ड पे बिठा देते हैं और टाइपिंग दे देते हैं। टाइपिंग तो दे दिए, तो टाइपिंग के कुछ रूल्स होते हैं, कुछ रेगुलेशंस होते हैं, क्योंकि सबसे इम्पॉर्टेंट क्या होता है कि जैसे मैंने बताया है उनसे पहले वीडियोस में कि टाइपिंग स्पीड कितनी होनी चाहिए। इंग्लिश हो चाहे हिंदी हो चाहे कोई भी गुजराती, एनी अदर लैंग्वेज, किसी भी लैंग्वेज अगर आपको टाइपिंग करनी तो स्पीड हमें चाहिए ही चाहिए, क्योंकि बिना स्पीड से हमारा कोई काम नहीं हो सकता है। तो स्पीड कैसे लाएंगे, तो उसके लिए बेसिकली आपका माइंड एकदम क्लियर होना चाहिए कि आप लिखना क्या चाहते हो। क्योंकि सबसे ज़्यादा जब फर्स्ट यूज़र जो बिगिनर होते हैं या जिनको टाइपिंग के लिए बिठाया जाता है, क्योंकि उनके माइंड में वो वर्ड्स सेट नहीं होते कि उन्हें लिखना क्या है, क्योंकि वो सोचते रह जाते हैं और लिखना भारी पड़ जाता है। कई लोगों को लिखना पता होता है कि हमें लिखना क्या है, लेकिन उनको इंग्लिश के लेटर्स के वर्ड्स की स्पेलिंग सही करेक्ट नहीं पता होती है, जिसकी वजह से भी वो लोग स्लो हो जाते हैं। ये सेकेंड प्रॉब्लम है। थर्ड प्रॉब्लम ये होती है कि उनकी फिंगर्स कीबोर्ड्स पे सेट नहीं होती है। वो भी एक थर्ड प्रॉब्लम होती है कि जिसकी वजह से उनकी स्पीड नहीं होती है, और स्पेलिंग करेक्ट ना होने की वजह से बार बार उनको मिटाना पड़ता है, बार बार उसे करेक्शन करते हैं। चौथी मिस्टेक ये आती है कि ज़्यादातर बिगिनर को ग्रामेटिकल प्रॉब्लम्स के बारे में नहीं पता होता है, क्योंकि ज़्यादातर बिगिनर को क्या होता है कि ग्रामेटिकल मिस्टेक्स भी होती है। स्पेलिंग तो होती है बट क्या होती है, ग्रामेटिकल मिस्टेक भी होती है, तो उसकी वजह से भी उनके सारे सेंटेंसेस में रॉन्ग्स हो जाते हैं और उनको टाइप करने में तकलीफ होती है और वो फेल हो सकते हैं। तो मैं आप लोगों से यही कहूँगा कि जब आप किसी भी लेटर या किसी भी बुक को टाइप करना चाहते हैं तो टाइप करने के 2-3 रूल है कि सबसे पहला आप अपना माइंड क्लियर रखिए। दूसरी चीज़, आपके पास दिमाग में सारे सेंटेंस होने चाहिए। बेसिकली जो बेसिक नॉर्मली टॉकिंग या स्पीच में आते हैं वो लेटर्स होने चाहिए, जिनको आप एक बार में पढ़ के एक बार में फटाफट टाइप कर सकते हैं। इन चीज़ों को बहुत ध्यान और केयरली रखना होगा। और कीबोर्ड के ऊपर आप अपना फिंगर्स कैसे सेट करके प्रैक्टिस करेंगे, चलिए हम उसको भी देखते हैं। आइए ऑन द स्क्रीन पे चलते हैं और हमारे चलते हैं कीबोर्ड पे कि फिंगर्स कैसे रखनी है और उनके बाद आपको कैसे उसका यूज़ करना है टाइपिंग के लिए। और टाइपिंग को तेज बढ़ाने के लिए आपके पास होना चाहिए टाइपिंग मास्टर, या आप बेसिकली नोटपैड का भी यूज़ कर सकते हो। इसके बाद वाले हम वीडियो में नोटपैड के बारे में पढ़ेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। जैसे कि हम आ चुके हैं हमारे कीबोर्ड के ऊपर, तो आप कीबोर्ड देख ही रहे होंगे। तो कीबोर्ड के बारे में मैंने इससे पहले वाले वीडियो में एक्सप्लेनेशन दिया था कि कीबोर्ड की बटन्स कौन कौन सी होती हैं और क्या होती है। चलिए फिर भी मैं आपको एक बार वापस रिमेम्बरिंग करवा देता हूँ। तो अगर आप यहाँ देख रहे होंगे तो ये F1 से लेके F12 तो जो बटन्स होती हैं उनको हम फंक्शन की के नाम से जानते हैं। देन आफ्टर आपको यहाँ पे ए से लेके जेड तक ABCD के अल्फ़ाबेट्स मिलते हैं, जिसको हम अल्फ़ाबेटिकल कीज़ में गिनती करते हैं। प्लस आपको 1 से लेके 0 तक नंबर्स भी मिल जाते हैं, जिनको हम नंबरिकल कीज़ भी कहते हैं। और अगर हम इस एरो कीज़ की बात करें तो हम इन्हें एरो की भी कहते हैं, एरो की कहते हैं, जो 4 बटन्स होती हैं। प्लस अब हमारी बात आती है कि इन जो बटनों पे इस एक्स्ट्रा सिंबल्स क्रिएटेड हैं, इन सभी को हम सिंबलो कीज़ नाम से भी जानते हैं। और जिन बटनों पे हमारा नाम लिखे हुए हैं, ऑल ऑफ दिस इज ऑल द स्पेशल कीज, और इनका सभी का एक स्पेशल वर्क होता है। चलिए अब हम बात करते हैं टाइपिंग की। तो टाइपिंग के लिए आपका हैंड प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट होता है। हैंड प्रैक्टिस के ऊपर क्या है कि अगर आप देखें कि एक अंधा भी कीबोर्ड के ऊपर किस प्रकार से अपनी फिंगर सेट कर सकता है, वो बहुत ही आसान तरीका होता है। कि आपको यहाँ पर अगर देखें तो ASDNF के बाद देखें तो यहाँ पर एक डैश रहता है। किसी भी कीबोर्ड को देखिएगा उसमें आपको मिलेगा ही मिलेगा। देन J और H के बाद J के ऊपर भी आपको ये डैश मिलेगा। मतलब कि आप आंख बंद करके भी अगर अपनी फिंगर सेट करना चाहते हो तो आंख बंद करके भी आप अपनी फिंगर्स को सेट कर सकते हो यहाँ पर। और हर बटन को मैनेज करने के लिए आपको फिंगर्स को मूव कराना होता है इस तरीके से, ऊपर नीचे डाउन, नीचे अप, ऊपर नीचे डाउन, और इस तरीके से सेट हो जाती है। इन चीज़ को बिठाने के बाद आपको प्रैक्टिस करनी होगी ऑन द टाइपिंग मास्टर। टाइपिंग मास्टर पे प्रैक्टिस करने के लिए आपको करना होगा टाइपिंग मास्टर को ऑन। तो ये है एक हमारा टाइपिंग मास्टर का सॉफ्टवेयर, जिसके अंदर हम टाइपिंग की प्रैक्टिस करने वाले हैं। तो ये टाइपिंग मास्टर ऑन हो रहा है बिकॉज योर इंटरनेट ऑलरेडी रनिंग दैट प्रॉब्लम
ओके, कोई नॉट अ प्रॉब्लम। ये उसका अपडेट चेक कर रहा है। देन आफ्टर ये नाम पूछता है, नाम पूछने के बाद इसे इंटर कर देना है। और इसमें हम बेसिकली इसका पहले स्टडी लेवल देखते हैं कि क्या क्या बताता है। स्टडी लेवल पे अगर हम उस पर नेक्स्ट क्लिक करते तो हमें यहाँ पर फिंगर सेट करने का वो पिक्चर हमें दे रहा है, जिसमें आपको दिख रहा होगा कि ASDFC मीन्स ASDFC फिंगर सेट करना है। देन JKLM जेम, यानी कि इन 4 बटन्स के ऊपर आपकी चारों उंगलियां सेट होनी चाहिए और इस तरीके से उसे यूज़ करना होता है। देन हम नेक्स्ट करते हैं तो उसमें आपको बताता है कि अगर आपको ऊपर नीचे लेटर्स का यूज़ करना है तो आप उसी फिंगर्स को ऊपर नीचे डाउन एंड स्पेस के लिए आप अंगूठा बटन यूज़ कर सकते हैं। देन आफ्टर नेक्स्ट, और इस तरीके से उसे सेट करना। सेकंड सिलेबस में आपको वो प्रैक्टिस करने के लिए देता है और फिर उसके बाद आपका जो 3rd चैप्टर स्टार्ट होता है उसके अंदर आपको पूरा प्रैक्टिस करने के लिए वो अपना सेशन दे सकता है। और साथ ही साथ वो हमें उंगलियों की भी पोजीशंस बताता है कि कौन सी बटन्स को आपको प्रेस करना है। तो जैसे यहाँ पे स्मॉल से ए स्पेस, SS स्पेस, DD स्पेस, FF स्पेस and then JJ space and KK space, LL space and ZEM and then space। तो ये क्या है कि आप इजीली जैसे जैसे प्रैक्टिस करते जाएंगे वैसे वैसे ये होता जाएगा। एंड JK स्पेस LJM स्पेस, JK स्पेस LJM स्पेस, ASDF स्पेस ASDF स्पेस एंड JKLZEM स्पेस JKLZEM स्पेस। इस तरीके से इस पर आप प्रैक्टिस कीजिए। लेकिन इसमें आपको फिर भी तकलीफ होगी तो मैं आप लोगों को सजेशन दूंगा कि इसके अंदर जो गेमिंग ऑप्शन आता है, इस गेमिंग ऑप्शन के अंदर आपको ए से लेके मीन्स ABCD की स्पीड रेस आती है, उसमें से आप फर्स्ट तो सीधी ए से लेके जेड तक ABCD की प्रैक्टिस कीजिए। मीन्स आपका पूरा ABCD का सर्कल आ जाएगा और इसमें आप फटाफट आप अपने ABCD को यहाँ पर टाइप कीजिए। जैसे जैसे आप सारे लेटर्स को रिमेंबर कर लेंगे कि आपको कौन सी बटन कहाँ पर है, तो आपका क्या होगा कि इन चीज़ों को आपको दबाने में तकलीफ नहीं होगी। और इसे आप मल्टीपल टाइम प्रैक्टिस कीजिए तो एक बार कीबोर्ड आपके माइंड में सेट हो जाएगा तो और आसानी हो जाएगी कौन सा लेटर कहाँ है। फिर उसके बाद आप उसके उल्टे ABCD का यूज़ कीजिए, उसके थ्रू भी हो जाएगा। और जब आप किसी स्पीच या किसी टॉपिक को या किसी बुक्स को टाइप करते तो वहाँ पर आपका सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट आता है कि आप जब टाइपिंग कर रहे हो तो आपके माइंड में सारे लेटर्स पहले से मेंशन होने चाहिए, बेसिकली जिनकी स्पेलिंग्स आपको करेक्टली पता होनी चाहिए, जिससे आपको सोचने में तकलीफ नहीं होनी चाहिए। जैसे कि मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ, फर्स्ट ऑफ ऑल I would like to thanks for given me a golden chance to speak over here। तो ये क्या है कि ये मेरे माइंड में सेट है और मुझे स्पेलिंग्स भी पता है, तो मैं उसको फटाफट अपने हिसाब से उसे टाइप कर सकता हूँ। बट ऐसे ही प्रकार से आपको अपने माइंड में हर लेटर को सेट करके और उसकी मल्टीपल टाइम प्रैक्टिस करेंगे तो ये आपको बहुत आसान हो जाएगा और आपको इतना तकलीफ नहीं पड़ेगी। आई होप यू आप दोस्तों आपको समझ में आएगा कि किस तरीके से आप इसे कर सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।